है। फैक्ट नंबर 1, बंदर इंसानों की तरह एक दूसरे को चूमते हैं। फैक्ट नंबर 2, भालू के 42 दांत होते हैं। फैक्ट नंबर 3, चींटियां एक दिन में मात्र 16 दिन ही सोती हैं। फैक्ट नंबर 4, मधुमक्खियों की 5 आंखें होती हैं। फैक्ट नंबर 5, हाथियों को अपने दोस्त और मित्रों की बहुत पहचान होती है, वो अपने दुश्मनों को कभी नहीं भूलता। फैक्ट नंबर 6, मोर 11 अलग अलग तरह की आवाजें निकाल सकते हैं। फैक्ट नंबर 7, उल्लू एक साल में 1000 से ज्यादा चूहे खा जाते हैं। फैक्ट नंबर 8, सूर के पैर पर 4 उंगलियां होती हैं, लेकिन वो 2 उंगलियों पर ही चलते हैं। फैक्ट नंबर 9, डायनासोर दहाड़ नहीं सकते थे, ये सिर्फ मुंह बंद कर गुनगुना सकते थे। फैक्ट नंबर 10, कीड़े लगभग 350 मिलियन सालों से धरती पर उपलब्ध हैं।